हेलो दोस्तों, मैं उमेश। आज यह वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपकी गाड़ी कार है या फिर बोलेरो है तो उसमें जो क्या होती है कि जो ये गेट लगा हुआ होता है, ये इसमें खड़खड़ाहट की, भड़भड़ाहट की, जब गाड़ी चलती है या फिर गड्ढे में पड़ती है, आपके जो चक्के होते हैं तो आवाज आ जाती है खड़खड़ाहट की। तो क्या कारण हो सकता है, इसका क्या वजह है जिससे कि ये आवाज आती है? तो क्या करें कि ये आवाज जो आना है गाड़ी का, ये गेट से जो आवाज आती है वो बिल्कुल बंद हो जाए। तो गाइस हमारे साथ वीडियो में बने रहिएगा। हम आपको बताते हैं कि क्या उपाय करें जिससे कि आवाज आना पूरी तरह से बंद हो जाए। अब हम एक गेट खोल लिए, चाहे गाइस ये इस तरह का गेट हो, चाहे उस तरह का हो, चाहे लेफ्ट हो, चाहे राइट हो, चाहे आगे का हो, चाहे पीछे का गेट हो, ठीक है। तो सबसे पहला गाइस आप ये करें कि जो गेट है इसको जब भी आप बैठे या फिर बैठते हैं या फिर कोई उतरता है तो गेट जो है वो उसको थोड़ी तेजी से बंद करें। मतलब आराम से, बिल्कुल ऐसे नहीं कि ऐसे बंद करेंगे तो आवाज आएगा ही। अगर आप तेजी से बंद करेंगे बिल्कुल ऐसे तो आवाज आना बिल्कुल बंद हो सकता है। एक वजह ये हो सकता है कि आप जो है अपना गेट तेजी से बंद करें। उसके बाद गाइस एक और जो तो गाइस एक वजह ये भी होती है कि जो कांच होता है, जो ये लगा हुआ है, ये विंडो जो है हल्का जो खुला रहता है, ये खुला हुआ है। तो ये विंडो जो खुला रहता है हल्का सा, ये विंडो के खुले होने की वजह से भी आवाज आती है। क्योंकि जब गाड़ी चलती है तो रास्ते में गड्ढे पड़ते हैं या जंपिंग आ जाती है या फिर अचानक आप ब्रेक मार देते हैं तो ये कांच जो होता है इससे जो है टकरा जाता है। ये विंडो जो है, मतलब ये विंडो जो है इससे टकरा जाता है। वो टकराने के कारण जो है आवाज उत्पन्न हो जाती है, मतलब आवाज निकलती है। तो ये दूसरा कारण हो सकता है गाइस। और तीसरा कारण हम जानते हैं गाइस, ये जो है सबसे महत्वपूर्ण होता है कि आप अगर गाड़ी चलाते हैं तो आपकी गाड़ी में आप जरूर ध्यान दें कि आपके जो ये रबड़ लगे हुए हैं, ये जो रबड़ लगे हुए हैं ये बिल्कुल सही तरह से लगे हुए हैं, नहीं कि ऐसे निकले हैं। ये सब नहीं होना चाहिए। अगर ये रबड़ नहीं है तो आप रबड़ लगवा लीजिए। अगर रबड़ है तो उसको जो है ठीक तरीके से फिटिंग करके रखें, जिससे कि जो ये फिटिंग रहेगा, ये जो फिट है अभी, तो ये कारण हो सकता है कि फिटिंग रहेगा तो ये जो आवाज होती है वो नहीं आएगी। नहीं तो जो ये हमारा जो गेट होता है, ये जो होता है इसे टकरा जाता है, ये जो है इसे टकराता है और वो आवाज आने लगती है। तो गाइस इसका भी ध्यान रखें। और जो ये ऊपर की होती है, ये आपकी गेट में बिल्कुल लगा होना चाहिए। ये वाले जो रबड़ लगा हुआ है, ये यहाँ से पूरा यहाँ तक लगा हुआ है, पूरा यहाँ से वहां तक जो ये रबड़ लगा हुआ है, ये वाला भी रबड़ बिल्कुल गाइस आपके गाड़ी में होना चाहिए, जिससे कि आपकी गाड़ी से आवाज आना बिल्कुल बंद हो जाए। तो गाइस हमने आपको दिखाया कि कैसे आपकी गाड़ी से अगर आवाज आती है, क्या वजह हो सकती है जिसके कारण आवाज आती है। तो आपने जाना कि क्या वजह है, जैसे कि ये रबड़ लगा हुआ है और ये विंडो एक कारण हो सकता है, ये कांच लगा हुआ है। और जो है अगर आप तेजी से गेट बंद नहीं करेंगे तो इससे भी आवाज आ सकती है। तो हमने तीनों कारण बताए। अगर फिर भी इसके बाद आवाज जो है आना चालू रहता है, मतलब आवाज आता है, तो आप एक बार जरूर गैराज में ले जाकर मैकेनिक से चेक करवा सकते हैं कि क्या वजह है जिससे आवाज आती है। तो गाइस हमने बेसिक बता दिए हैं 3 वजह। अगर फिर भी आता है तो एक बार आप मैकेनिक से जरूर चेक करवा लें। आई होप यू गाइस वेरी एंजॉयिंग इन दिस वीडियो। ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पास वाले बेल बटन को जरूर ऑन कर लेना। और यह वीडियो को कैसा लगा गाइस प्लीज हमें नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताना। ठीक गाइस, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय।